पांडवों को तुम रखो, मैं कौरवों के भीड़ से। तिलक शिकस्त के बीच में जो टूटे ना वो वीर में। सूरज का अंश होके फिर भी हूँ अछूत में। आर्यव्रत को जीत ले ऐसा हूँ सूत पूत में। कुंती पुत्र हूँ मगर न हूँ उसी को प्रिय में। इंद्र मांगे भीख जिससे ऐसा हूँ क्षत्रिय में। आओ मैं बताऊं महाभारत के सारे पात्र ये। भोले की सारी लीला थी किसके हाथ सूत्र थे। बलशाली बताया जिसे सारे राजपुत्र थे। काबिल दिखाया बस लोगों को ऊंची गोत्र के। सोने को पिघला कर डाला सोने तेरे कंठ में। नीची जाति होके किया वेद का पठन तू ने। यही था गुना तेरा, तू सारथी का अंश था। तो क्यों छिपा मेरे पीछे, मैं भी उसी का वंश था। ऊंच नीच की ये जर वह अहंकारी द्रोण था। वीरों की उसकी सूची में अर्जुन के सिवा कौन था। माना था माधव को वीर, तो क्यों डरा एकलव्य से। मांग के अंगूठा क्यों जताया पार्थ भव्य है। रथ पे सजाया जिसने कृष्ण हनुमान को। योद्धाओं के युद्ध में लड़ाया भगवान को। नंदलाल तेरी ढाल पीछे अंजनय थे। नियति कठोर थी जो दोनों वंदनीय थे। ऊंचे ऊंचे लोगों में मैं ठहरा छोटी जात का। खुद से ही अनजान मैं ना घर का ना घाट का। सोने सा था तन मेरा, अमेघ मेरा अंग था। कर्ण का कुंडल चमका लाल नीले रंग का। इतिहास साक्ष्य है योद्धा मैं निपुण था। बस एक मजबूरी थी मैं वचनों का शौकीन था। अगर ना दिया होता वचन वो मैंने कुंती माता को। पांडवों के खून से मैं धोता अपने हाथ। साम दाम दंड भेद शूत्र मेरे नाम का। गंगा माँ का लाडला मैं खाम का बदनाम था। कौरव से होके भी कोई कर्ण को ना भूलेगा। जाना जिसने मेरा दुख वह कर्ण कर्ण बोलेगा। भास्कर पिता मेरे हरकिर्ण मेरा स्वर्ण है। वन में अशोक में तू तो खाली कर्ण है। कुरुक्षेत्र की उस मिट्टी में मेरा भी लहू जीर्ण है। देख छान के उस मिट्टी को कण कण में कर्ण है।